सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने YouTube चैनल मेडिसिन मंथन को और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन दबाएं जिससे कि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल मेडिसिन मंथन में, जहां पर पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। तो दोस्तों पेश कर रहा हूं ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड, टर्बुटालिन सल्फेट, गुआइनफेंसिन एंड मेंथोल सिरप। चलिए इस सिरप के रेट के बारे में देख लें। तो दोस्तों इस सिरप का रेट है 49 रुपये। चलिए इस सिरप के कंपोजिशन के बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों इस सिरप में आपको ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड 2 mg, टर्बुटालिन सल्फेट 1.25 mg, गुआइनफेंसिन 50 mg तथा मेंथोल 0.5 mg का कंपोजिशन मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप के ब्रांड नेम के बारे में। इस सिरप का ब्रांड नेम है एल्कोफ कफ सिरप। यह सिरप एल्किम फार्मा का बेस्ट क्वालिटी का खांसी का सिरप माना जाता है। यह सिरप आपको किसी भी मेडिकल शॉप या केमिस्ट की दुकान पर आसानी से उपलब्ध मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप के यूज के बारे में। इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में खांसी आ रहा हो उसको ठीक करने के लिए प्रयोग में लाते हैं। बच्चे के छाती में कफ जम गया हो और सांस लेने में तकलीफ हो उसको ठीक करने के लिए इस सिरप का प्रयोग किया जाता है। मौसम चेंज होने के दौरान होने वाले सर्दी खांसी को ठीक करने के लिए इस सिरप का प्रयोग हम अपने बच्चों में करते हैं। बच्चे के छाती में कफ हो गया हो और निमोनिया की शिकायत हो उसको ठीक करने के लिए इस सिरप का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप के डोज के बारे में। इस सिरप को हम अपने बच्चों में उसके वजन के हिसाब से देते हैं। इस सिरप को हम अपने बच्चों में जो 5 से 7 kg के आसपास हो उसे यह सिरप 2.5 mg दिन में 2 से 3 बार देते हैं और बच्चे को बहुत ही अच्छा लाभ मिलता है। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस सिरप के साइड इफेक्ट के बारे में। यदि आपने अपने बच्चे को यह सिरप दिए हैं तो उसमें निम्न साइड इफेक्ट दिखाई दे सकते हैं। उल्टी या मतली हो सकता है, शरीर पर लाल चकत्ते निकल सकते हैं, घबराहट हो सकती है, हाथ पैर में कंपन हो सकता है, खुजली हो सकती है, दस्त लगने लगता है इत्यादि की समस्याएं यदि आपको आपके बच्चे में दिखे तो इस सिरप का प्रयोग करना अपने बच्चों में बंद करें और अपने किसी नज़दीकी डॉक्टर की सलाह लें। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं कि इस सिरप का प्रयोग हम किन किन बच्चों में नहीं कर सकते। यदि आपके बच्चे में हृदय रोग की कोई बीमारी हो, लीवर में इन्फेक्शन हो, गुर्दे की बीमारी हो, शुगर हो तो इस सिरप का प्रयोग अपने बच्चों में ना करें। दोस्तों यदि आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।